तो एक रिलेशन है स्कूल टीचर और स्टूडेंट में। तो हम देख पा हम ये यहाँ देख हमारे पास चार ऑप्शन है ए बी सी डी। सो पहले हमें ये सोचना होगा कि स्टूडेंट और टीचर में किसी भी तरह का इंटरसेक्शन नहीं है, और स्कूल स्कूल के भीतर टीचर और स्टूडेंट दोनों हो सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा डी। तो ये हो जाएगा टीचर, ये हो जाएगा स्टूडेंट, और ये हो जाएगा स्कूल। तो डी इज द करेक्ट आंसर।